தூக்கி நின்று ஆடும் தெய்வமே ஒரு காலை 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 தூக்கி நின்று ஆடும் தெய்வமே என்னை கை தூக்கி தெய்வமே காலை தூக்கி நின்று ஆடும் தெய்வமே என்னை கை தூக்கி தெய்வமே சுத்தியுதம் சிந்தை ம
And reputed celeb personality present with us this evening. I would like to call Shri Dilip Shinde on the stage, Deputy Secretary of Housing of Maharashtra State Government. Shri Dilip Shinde, I request you to come on stage. I request you to welcome him with a huge round of applause. Mr. Dilip Shinde, we would request you to speak a few words. Namaskar. Kumari Shruti cha jo arangataram cha karyakram ya thikani hotoy. Apan sagajan pahato ahot atishay sundar asa kalecha avishkaran ya thikani sadar hotoy. Aplya sagyancha vatine mi ticha abhinandan karto. आणि तिच्या भावी आयुष्यासाठी तिला शुभेच्छा देतो. डॉक्टर संध्या पुरेचा ज्यांच्या तालमीमध्ये हे संपूर्ण तिने ग्रहण केलेलं आहे शिक्षण, त्यांचंही मी या ठिकाणी मनापासून अभिनंदन करू इच्छितो. आणि विशेषत स्तुतीच्या पालकांचं आपल्या सगळ्यांना माहिती आहे, मी आपला जास्त वेळ घेणार नाही. आजच्या या टीव्हीच्या आणि चॅनेल्सच्या जमान्यामध्ये ज्या पालकांनी आपल्या पाल्यांना या अभिजात कलेकडे प्रवृत्त केलं, त्यांना या कलेचं शिक्षण देण्यासाठी गेली 8 वर्ष 10 वर्ष सातत्याने प्रयत्न केले, त्या पालकांचंही मी मनापासून अभिनंदन करू इच्छितो. आणि या सगळ्यांच्या प्रयासामुळं ही अभिजित कला या देशामध्ये टिकून आहे की वाढते आहे, याबद्दल या सगळ्यांचं पुन्हा एकदा मनापासून अभिनंदन करून सुचीला पुन्हा एकदा शुभेच्छा देऊन मी या ठिकाणी माझे 2 शब्द संपवतो. धन्यवाद. बहुत बहुत धन्यवाद मिस्टर शिंदे. सच में आज के इस युग में जहां पर नृत्य के नाम पर एक देह की भौंडी हरकत होती है, उछल कूद होता है, ऐसे में मिस्टर कोटियन जैसे व्यक्ति अपने पुत्री को, अपने बेटी को ऐसे सुसंस्कृत नृत्य की ओर आकृष्ट कर रहे हैं, निश्चित रूप से मिस्टर कोटियन और मिस्टर कोटियन के जैसे जितने अभिभावक हैं धन्यवाद के पात्र हैं, उनकी सराहना होनी चाहिए. और आप जैसे सुधीजन ऐसे आयोजन में पधारते हैं, इसलिए आपका भी हम अभिनंदन करते हैं, क्योंकि निश्चित रूप से ये वंदनीय है. आज के इस युग में सांस्कृतिक क्षरण का जो दौर आया है, हम विनाश की ओर बढ़ रहे हैं. अगर संस्कृति का उत्थान नहीं होगा तो पर्यावरण का उत्थान नहीं होगा. हम तमाम स्वाइन फ्लू की तरह जैसे आतंकों से ग्रसित होते रहेंगे और हमारा विकास बिल्कुल संभव नहीं होगा. इसलिए ऐसे अवसर पर आपने पधारा है, निश्चित रूप से एक ज्योति जगाई है कि हम संस्कृति के आकाश को आलोकित करते रहेंगे. मित्रों, हम आगे बढ़ते हैं. श्रुति प्रस्तुत करने जा रही है कृष्ण अष्टकम, मधुर अष्टकम कह सकते हैं.
वैष्णवी मंदिर की अत्यंत लोकप्रिय प्रार्थना है। नृत्य के इस अंग में नृत्यकार वसुदेव पुत्र कृष्ण इस ब्रह्मांड के नायक कृष्ण को प्रणाम करती है, उनकी आराधना करती है। कंस और चाणूर जैसे राक्षसों का वध करने वाले देवकी नंदन कृष्ण की आराधना की जाती है नृत्य के इस अंग में। और ये रचना राग मालिका में है और चतुश्र एका ताल में निबद्ध है। गणेश कृष्ण अष्टकम हम प्रस्तुत करने जा रहे हैं। The next performance is Madhurashtakam. Madhurashtakam is the most popular prayer song at Vaishnavite temples. The dancer salutes the preceptor of the universe, Krishna, the son of Vasudeva, the slayer of Kams and Charuna Rakshas, and Devaki's favorite darling. We now call Shruti to show us Madhurashtakam in Rag Malika and Tal Chatushra Eka. Adharam Madhuram, Vadanam Madhuram, Nayanam Madhuram, Asitam Madhuram, Hrudayam Madhuram, Gamanam Madhuram, Madhuradhipate, Akhilam Madhuram, Madhuradhipate, Akhilam Madhuram, Madhuradhipate, Akhilam Madhuram. Vachanam Madhuram, Charitam Madhuram, Vasanam Madhuram, Vanitam Madhuram, Charitam Madhuram, Bramitam Madhuram, Madhuradhipate, Akhilam Madhuram, Madhuradhipate, Akhilam Madhuram, Madhuradhipate, Akhilam Madhuram. Akhilam Madhuram, Madhuradhipate, Akhilam Madhuram. Geetam Madhuram, Karanam Madhuram, Karanam Madhuram, Ramanam Madhuram, Ramitam Madhuram, Shamitam Madhuram. Madhuradhipate, Akhilam Madhuram, Madhuradhipate, Akhilam Madhuram, Madhuradhipate, Akhilam Madhuram. Kunja Madhura Mala Madhura Yamuna Madhura Vichi Madhura Salilam Madhuram Kamalam Madhuram Madhuradhipate Akhilam Madhuram Madhuradhipate Akhilam Madhuram Madhuradhipate Akhilam Madhuram Madhuram, Madhuram,
हृष्टं मधुरं शिष्टं मधुरं मधुराधिपते अखिलं मधुरं मधुराधिपते अखिलं मधुरं मधुराधिपते अखिलं दलितं मधुरं फलितं मधुरं मधुराधिपति अखिलं मधुरं मधुराधिपति अखिलं मधुरं मधुराधिपति अखिलं मधुरं मधुराधिपति मधुराधिपति अखिलं मधुरं मधुराधिपति अखिलं अगलांग पदम ताय यशोदा हम प्रस्तुत करने जा रहे हैं। इस नृत्य में निंदा स्तुति पद की प्रस्तुति है। नायिका अपने रूप अपने सौंदर्य पर अभिभूत है, उसे अपने रूप पर अहंकार होता है। स्वाभाविक रूप में अहंकार की परिभाषा दो तरह से है, जब अतिरेक होता है जब बहुत ज़्यादा होता है तो अहंकार हो जाता है, और अहंकार का मतलब यह है कि कहीं ना कहीं कोई कमी है। गरीबी में ही अहंकार होता है, धन की गरीबी में, रूप की गरीबी में, या कहीं पर भी जब अभाव होता है वहीं पर अहंकार पनपता है। नायिका को अहंकार होता है, नायिका माता यशोदा के पास जाती हैं और कृष्ण की शिकायत करती हैं, उनकी आलोचना करती हैं, लेकिन कृष्ण तो मन में व्याप्त हैं, कृष्ण महान हैं, कृष्ण की आलोचना कैसे हो सकती है? परम सुंदर, परिपूर्ण सुंदर हैं कृष्ण। कृष्ण की आलोचना करते करते नायिका न जाने कब उनका गुणगान करने लगती है और भूल जाती है, अपने शिकायत के रास्ते से भटक जाती है, कृष्ण की स्तुति करने लगती है। यही कुछ हम यहाँ मंच पर पदम तय यशोदा में प्रस्तुत करने जा रहे हैं। ये रचना राग तोड़ी में है और आदि ताल में निबद्ध है। After that thrilling performance, we now going to see Shruti perform Tai Yashoda. Tai Yashoda is a Ninda Stuti Padam. The Nayika here is Rupa Garvita, who is proud of her beauty. She is here to edge her complaints with Yashoda Tai regarding Krishna and his mischiefs. But she herself does not realize when her grievances and complaints have changed into high praises of Krishna. Tai Yashoda, Raag Todi, Taal, Adi. Aye, Yashoda, undan ayer kunar kudita, mayan gopala Krishna, seyum chalate kelade. Yeah.
செய்யோ ஜாலத்தை கிளைத்தார்